ये कौन सो रहा है और ये कौन रो रहा है? जो सो रहा है वो शाहरुख है और जो रो रहा है वो सलमान है। लेकिन इसे देखने के बाद एकदम उल्टा हो जाएगा। बेडरूम का बादशाह होने का दावा कर चुके शाहरुख की नींद उड़ जाएगी और सलमान अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। एक्चुअली मैं बॉलीवुड का नहीं, बेडरूम का बादशाह, बेडरूम का बादशाह। साथ में वो जूमर्स भी जो आज हमारी स्टोरी को देख रहे हैं। हालांकि ये स्टोरी जूम के सोर्सेज ने रिवील नहीं की है। इस स्टोरी के सोर्स खुद सलमान खान हैं, जिन्होंने इन दिनों टीवी पर आ रहे अपने रियलिटी शो में इस बात का खुलासा किया है। बिग बॉस में सलमान खान अपने बिंदास अंदाज में इन दिनों काफी खुलासे करते आ रहे हैं। कुछ बातें सलमान खान ऐसी कर जाते हैं जिन्हें चैनल वाले एडिट कर देते हैं, तो सलमान की कुछ बातें वो कंट्रोवर्सी के लिए भी छोड़ देते हैं। स्क्रिप्टिंग की रियलिटी के कंट्रोल से बाहर सलमान ने इस बार शाहरुख खान का एक बेडरूम सीक्रेट रिवील कर दिया है। बेडरूम सीक्रेट रिवील होना बेडरूम के इस बादशाह को और ना ही उनके फैंस को पसंद आएगा। ये देखिए शाहरुख खान का वो फनी सीक्रेट जो सलमान ने रिवील कर दिया है। सलमान खान ने उन दिनों की बात बता दी है जब सलमान और शाहरुख साथ में फिल्में किया करते थे। उन दिनों इन दोनों खान्स की दोस्ती इतनी खास थी कि ये एक ही रूम भी शेयर किया करते थे। उस वक्त शाहरुख खान की स्नोरिंग की हैबिट से सलमान खान इतने परेशान थे कि उनकी रातों की नींद उड़ी रहती थी। हार कर सलमान को शाहरुख को नींद में से जगाकर ये बात उन्हें बतानी भी पड़ती थी। लेकिन नींद में शाहरुख की स्नोरिंग फिर से शुरू हो जाती थी और सलमान का रोना भी। इस बात को सुनकर आपको जितनी हंसी आ रही है, सलमान को एक वक्त इसी बात पर रोना आया है। लेकिन सलमान ने अब इस बात को दुनिया के सामने ला दिया है। भले ही ये बात शाहरुख को बिल्कुल पसंद ना आए, लेकिन बेडरूम सीक्रेट्स रिवील करने की इस कहानी पर यहीं फुल स्टॉप लगा देना ही बेहतर होगा, क्योंकि बात अगर ज्यादा बढ़ गई तो कहां तक जा सकती है इसका अंदाजा कोई भी लगा सकता है। सलमान के बारे में तो कोई कुछ नहीं कह सकता, लेकिन शाहरुख इस तरह की कंट्रोवर्सी पर जरूर बड़े दिल के बादशाह की तरह ही रिएक्शन देते हैं, कुछ इसी अंदाज में। बेडरूम में जो एंटरटेनमेंट मैं ला सकता हूँ वो कोई नहीं ला सकता। एक्चुअली मैं बॉलीवुड का नहीं, बेडरूम का बादशाह, बेडरूम का बादशाह। ब्यूरो रिपोर्ट, जूम, मुंबई।